दोस्तों अगर आप भी अपने व्हाट्सअप में नोटिफिकेशन रिंगटोन चेंज करना चाहते हैं तो आप उसको कैसे चेंज करेंगे, क्या करना है कि आपको व्हाट्सअप एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। व्हाट्सअप एप्लीकेशन ओपन होने के बाद यहाँ पे कॉर्नर में थ्री डॉट है, इस पर क्लिक करना है। फिर नीचे देख सकते हैं सेटिंग का ऑप्शन है, सेटिंग वाला ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे नोटिफिकेशन का ऑप्शन है, हम इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद क्या होगा, आप देख सकते हैं यहाँ पे मैसेज नोटिफिकेशन टोन, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो इसमें बहुत सारे नोटिफिकेशन टोन मिलेगा आपको, देखिए। तो आप इस पर जिस पे भी क्लिक करेंगे तो आपका टोन चेंज हो जाएगा।